अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप सो आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ इम्पाला कॉस्मेटिक मेड इन जर्मनी की लिपस्टिक का रिव्यू शेयर करूंगी। इम्पाला कलर ऑफ ब्यूटी। मैंने सब शेड ऊपर लिख लिए हुए थे ताकि मुझे आसानी हो आपको दिखाने में। पर्पल शेड है, जामनी शेड भी कह सकते हैं आप इसको। .358 नंबर है। अब मैं आपको इसका साइज दिखाती हूँ। इस बॉक्स में कुछ लिपस्टिक मैट में हैं, कुछ ग्लॉसी हैं। ये मैट में है। नेक्स्ट लिपस्टिक की तरफ आते हैं। गोल्डन शेड है, 354 नंबर है। गोल्डन ब्राउन सा ये शेड है, ये भी मैट में है। नेक्स्ट लिपस्टिक की तरफ आते हैं। बेबी पिंक शेड है, 333 नंबर है। इसका भी मैं आपको स्वैच करके दिखाती हूँ। ये भी मैट में है। नेक्स्ट लिपस्टिक की तरफ आते हैं। शॉकिंग पिंक शेड है ये, 315 नंबर है। ये भी मैट में है। नेक्स्ट लिपस्टिक की तरफ आते हैं। ये डार्क पर्पल पिंक सा शेड है। ये भी मैट में है। लाइट पर्पल कलर है, 303 शेड है। ये लिपस्टिक भी मैट में है और पर्सनली ये कलर मुझे बहुत पसंद है। ऑरेंज ब्राउन सा शेड है, 350 नंबर है। ये लिपस्टिक ग्लॉसी है। नेक्स्ट लिपस्टिक की तरफ आते हैं। ये स्किन पीच सा शेड है, 348 नंबर है। ये लिपस्टिक भी मैट में है।
नेक्स्ट लिपस्टिक देखते हैं, लाइट ब्राउन शेड है, 346 नंबर है, ये लिपस्टिक भी मैट में है। ये कलर भी मुझे पर्सनली बहुत पसंद है क्योंकि हम लोग ये डेली वेयर में यूज़ कर सकते हैं। ये भी डार्क पर्पल पिंक सा शेड है, 331 नंबर है। ये भी मैट है, नेक्स्ट लिपस्टिक की तरफ आते हैं, लाइट पर्पल कलर है, 302 नंबर है। ये कलर भी आप डेली वेयर में यूज़ कर सकते हैं। कैमल ब्राउन शेड है, 339 नंबर है। ये लिपस्टिक भी ग्लॉसी है, पर्पल पिंक शेड है, 316 नंबर है। ये लिपस्टिक भी मैट में है, पिंक कलर है, 342 नंबर है। ये लिपस्टिक ग्लॉसी है, लास्ट लिपस्टिक की तरफ आते हैं, पिंक पीच सा ये शेड है, 326 नंबर है। ये भी ग्लॉसी शेड है, मैं आपको एक दफ़ा सारे शेड दोबारा दिखा देती हूँ। होप सो आपको बहुत सारे शेड इनमें से पसंद आए होंगे। मैं डिस्क्रिप्शन में आपके साथ लिंक शेयर कर रही हूँ, आपको जो सा शेड पसंद आया है आप उस लिंक पर जाकर परचेज कर सकते हैं। होप सो आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फर्दर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।